जय हिंद साथियों, जिन्होंने रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म फिल कर दिया है वो अब अपनी तैयारी में लग जाएं, क्योंकि रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड द्वारा जो है आपके एग्ज़ाम की डेट को जो है निर्धारित कर दिया है। प्यारे साथियों, यह सूचना जो है 3 मार्च की है। आपका जो है रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड द्वारा जो है आपके CBT 1 एग्ज़ाम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है उसकी डेट को जो है रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड द्वारा जो है निर्धारित कर दिया है। तो प्यारे साथियों, आपका एग्ज़ाम जो है वो 12 जून 2025 से लेके 5 अगस्त 2025 के बीच में जो है वो करवाया जाएगा। तो प्यारे साथियों, आप लोग अपनी तैयारी में लग जाएं। साथ ही ऐसी महत्वपूर्ण सूचनाओं से पाने के लिए आप हमारे YouTube चैनल अथर्व क्लासेस को सब्सक्राइब कर सकते हैं।